मैं बिना बात के नहीं आती। अंदर कचरा फंसा है, उसे बाहर फेंक रही हूँ। मुझे चुप कराओगे तो और चिल्लाऊंगी। छोटा पैकेट बड़ा धमाका। धूल से हाथ मिलाओगे तो गले में डीजे मैं ही बजाऊंगी। सफाई रखो वरना खांसते हो। हाथ धोना भूल गए? लो, अब मैं अंदर पार्टी कर रहा हूँ। तुम्हारी खांसी ही मेरा म्यूजिक है। मैं बिन बुलाया मेहमान हूँ जो अंदर चिपक गया है। अब फेफड़े मुझे लात मार रहे हैं, उसी को तुम खांसी कहते हो। भाई, गला है या रेगिस्तान? पानी नहीं पिलाओगे तो हर सांस कांटों की तरह चुभेगी। ये खांसी नहीं, प्यास का शोर है।